आज मैं डॉक्टर अनघा कुलकर्णी आपको जुकाम, खांसी और बुखार, इसके लिए आप घरेलू उपाय क्या कर सकते हैं बहुत ही शॉर्ट में बताना चाहूंगी। अभी सब जगह जुकाम, खांसी और बुखार चला है क्योंकि अभी बारिश के दिन है। तो वैसे भी बारिश के दिनों में बाहर भी पानी पानी है, घर में भी कपड़े सूखते नहीं, तो बहुत ठंडी ठंडी हवा चलती है घर में भी। और बाहर का माहौल देखो तो पूरा ठंडा है और पानी की वजह से अपने हाथ पांव भी बहुत ठंडे होते हैं। और इसीलिए मैं बिल्कुल ही आसान तरीका आपको बता दूंगी कि जिससे ये जो मैं आपको काढ़ा बता रही हूँ, ये अगर आप लोगे तो आपको सर्दी, बुखार मतलब जुकाम, खांसी और बुखार होगा ही नहीं। जैसे ही आपके घर में कोई पेशेंट है तो उसे भी ये पिला देना, जो पेशेंट नहीं है घर में उसे भी ये पिला देना, क्योंकि इससे इम्यूनिटी बढ़ती है। ये एंटी एलर्जिक है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी वायरल है। चलो अभी मैं बता देती हूँ। आप एक पूरे 4 लोगों की अगर फैमिली है तो कितना आपको करना चाहिए, 1 लीटर पानी ले लीजिएगा। ये गैस के ऊपर रखना उबालने के लिए। उसमें 30-40 पत्ते तुलसी के डालना, 10-12 लौंग की पाउडर करके डालिए। इसमें आप ड्राइड जिंजर, जिसे सूंठ बोलते हैं, ये 2 इंच का टुकड़ा नहीं तो 10 ग्राम पाउडर करके डाल दीजिएगा। 10 ग्राम दालचीनी की पाउडर डालना। ब्लैक पेपर 5 ग्राम आप उसमें पाउडर करके ही डाल देना। और अगर आपके घर में मुलेठी है, गिलोय है, तो ये भी 10-10 ग्राम उसमें डाल देना। और ये सब चीजें उबाल के इसे आप आधा लीटर कर देना। ये बाद में ठंडा होने के बाद इसे छान लेना और इसे आप फ्रिज में भी रख सकते हो, क्योंकि ये तो आपको हफ्ते भर चलेगा। आप 4 लोगों के लिए। बड़े लोगों को दिन में 2 बार 2-2 चम्मच वार्म वाटर के साथ ही देना है इसे। और छोटे बच्चों को 1-1 चम्मच दिन में 2 बार देना है। इससे जुकाम है, पानी नाक से बह रहा है, ये भी कम हो जाएगा। खांसी है, बलगम निकल रहा है, तो ये भी कम हो जाएगा। और बुखार की वजह से जो वीकनेस आता है, जॉइंट पेन होता है, ये भी इससे कम हो जाएगा। अगर आपको भूख बिल्कुल ही नहीं लग रही तो इसमें आप अजवाइन डाल सकते हो। पेट में थोड़ा दर्द है तो अजवाइन और सौंफ, ये भी इसमें आप काढ़ा करते समय उसमें आप डाल सकते हो। ये इस तरह से आप ले लेना, आपको बिल्कुल सर्दी, जुकाम और बुखार बिल्कुल नहीं होगा। स्कूल में अगर बच्चा जाता है तो उसे दिन में 2 बार उसे दे देना। उसके फ्रेंड को अगर बुखार आता है, सर्दी जुकाम होता है, जुकाम और खांसी होती है, तो इसको कुछ नहीं होगा, क्योंकि इससे इम्यूनिटी बहुत अच्छी तरह से बढ़ती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।